बच्चों, कौन बता सकता है हमें छींक क्यों आती है? नाक में धूल या गंदगी, संक्रमण, तेज रोशनी, तेज गंध, धुआं, परफ्यूम, तापमान में अचानक बदलाव से छींक आती है। छींक रोकना शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है। 1. इससे कान में दर्द, सुनाई कम होना या कान का पर्दा फट जाना तक संभव है। 2. दबाव उल्टा जाकर नाक की नस या साइनस को फाड़ सकता है। 3. आंखें लाल होना, फट जाना या ब्लड क्लॉट हो सकता है। 4. हवा गलती से लंग्स या टिश्यू लेयर्स में चली जाए तो एयर बबल बन सकता है। 5. कभी कभी नाक से खून आ सकता है। रिसर्च में पाया गया है कि छींक रोकने से कभी कभी मस्तिष्क की नसें फट सकती हैं, जिससे स्ट्रोक जैसी स्थिति हो सकती है। इसलिए छींक रोकनी नहीं चाहिए।